Our next speaker is a fierce social activist. He campaigns and fights for the rights of people irrespective of their community. He can be seen organizing and leading campaigns to demand justice for the downtrodden and oppressed. He is the state president for Dalit Minority Sene. Please welcome Mr. AJ Khan to speak a few words on his work and inspire us. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. सलाम का जवाब इमीडिएट दे रही साहब, अच्छी स्पीच कर लगते हैं, शायद कन्नड़ा समझ में नहीं आई, क्या नहीं मालूम तुम्हें, अपोजिट से आंसर दिए तो इतने सामने वाले को बात करने भी आसानी होगी, सही है नहीं? ऐसे तो मुझे भी उर्दू होती अच्छी नहीं आती, मैं भी कन्नड़ा में बोलने वाला, अब कोशिश कर लेता हूँ, तुम जरा कन्नड़ा समझ में नहीं आ रहा रहेगा शायद, सही है नहीं तो मिक्स करो कन्नड़ा इंग्लिश उर्दू क्या भी सही. द वे इनकी इंग्लिश जो फ्लुएंसी थी होती तो मेरी बेहतरीन नहीं है. सबसे पहली बात, ये देश के स्वातंत्र चलवियन ना नोडक बंदी अदर एला समुदाय नायक को गु आवती समाज में एलो वो कड़े मुसलमान बदगीट पट्ट कट्तर अदनप अरे ದೇಶದ್ರೋಹಿಗಳು ಗಳು ಅಂತ ಅಲ್ವಾ. ಬಾಬಾ ಸಾಹೇಬ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಅವರು ಅವರ ಪುಸ್ತಕಗಳಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲೇಖಗಳಲ್ಲಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಬರಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ದೋಸ್ ಹೂ ಫರ್ಗೆಟ್ಸ್ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಕೆನಾಟ್ ಮೇಕ್ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಅಂತ. ಅಂದ್ರೆ ಇತಿಹಾಸ ಮರೆಯುವವರು ಯಾವುದೇ ಕಾರಣಕ್ಕೂ ಇತಿಹಾಸ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಇತಿಹಾಸ ಬೆರಳಲ್ಲಿ ಎಣಿಸ್ಕೋಬಹುದು ಮುಸಲ್ಮಾನರ ಕೊಡುಗೆಗಳು ಎಷ್ಟಿದೆ ಅಂತೇಳಿ. ಅದೇ ತರ ಪುಸ್ತಕಗಳು ಬರೆದ್ರೆ ಇಲ್ಲೆಲ್ಲ ಫುಲ್ ಪುಸ್ತಕಗಳೇ ಇಡಬಹುದು, ಅಷ್ಟೊಂದು ಕೊಡುಗೆಗಳು ಮುಸಲ್ಮಾನರದ್ದು ಈ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇದೆ. ನಾವು ಬಹುಶಃ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಸ್ವಾಭಿಮಾನಿ ಹಜರತ್ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ರವರ ವಿಚಾರ ಮಾತಾಡ್ತೀವಿ, ಆದರೆ ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಬಟುಕ್ ಮಿಯಾ ಅನ್ಸಾರಿ ಅಂತ ಒಬ್ರು ಇದ್ರು, ಕೇಳಿದಿರಾ? ಸುನ್ಕೋಯ್ ನಾಮ್ ಬಟುಕ್ ಮಿಯಾ ಅನ್ಸಾರಿಗ. ದೇ ಆರ್ ರೋಲ್ ಮಾಡೆಲ್ಸ್ ಟು ಅಸ್. ಮಹಾತ್ಮ ಗಾಂಧಿ ಅವರಿಗೆ ವಿಷ ಕೊಡುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಅವರೇ ಮಧ್ಯ ಬಂದು ಅವರನ್ನ ಕಾಪಾಡುವಂತ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ್ದಕ್ಕೆ ಈ ದೇಶದ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ರಾಷ್ಟ್ರಪತಿಗಳು ಅವರ ಬಗ್ಗೆ ಹೊಗಳುತ್ತಾರೆ, ಅದು ಬಟುಕ್ ಮಿಯಾ ಅನ್ಸಾರಿ. ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಈ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಚಳುವಳಿ, ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಚಳುವಳಿ ಏನು ಶುರುವಾಯಿತು ಅದು ಸ್ವಾಭಿಮಾನಿ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ಗಿಂತ ಮುಂಚೆ ನಾವು ಚೆಕ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಫಕೀರ್ ರೆವಲ್ಯೂಷನ್ ಅಂತೇಳಿ ಒಂದು ಬೆಂಗಾಲಲ್ಲಿ ಆಗ್ತದೆ. ಸೂಫಿ ಸಂತರು ಮುಸಲ್ಮಾನರು ಆ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಬ್ರಿಟಿಷರ ವಿರುದ್ಧ ಎದ್ದು ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದು ನಮ್ಮ ಇತಿಹಾಸ. ಅದೇ ತರ 27,000 ಧರ್ಮ ಗುರುಗಳನ್ನ ನೇಣಾಕಿರುವಂತ ಇತಿಹಾಸನ ಕೂಡ ನಾವು ನೋಡಿದ್ದೇವೆ. ನಾನು ಬರೀ ಸ್ಪೆಸಿಫಿಕ್ ಆಗಿ ಮುಸಲ್ಮಾನರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಇದೇ ತರ ಕ್ರೈಸ್ತ ಸಮುದಾಯದ ಕೊಡುಗೆನೂ ಕೂಡ ಇದೆ. ಇದೆಲ್ಲ ಮಾಡಿದ ನಂತರ ಬಾಬಾ ಸಾಹೇಬ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಅವರು ನಮಗೆ ಸಂವಿಧಾನ ಕೊಡುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ, ಸಂವಿಧಾನ ಕೊಟ್ಟದ ನಂತರ ಹೊರಗಡೆ ಬಂದಾಗ BBCನವರು ಅವ್ರಿಗೊಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ನೀವು ಸಂವಿಧಾನ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಿ ಇದಕ್ಕೆ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಒಂದು ಸಂದೇಶ ಕೊಡಂಗಿದ್ರೆ ನೀವೇನು ಸಂದೇಶ ಕೊಡ್ತೀರಿ ಅಂತೇಳಿ ಬಾಬಾ ಸಾಹೇಬ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಅವರಿಗೆ ಕೇಳ್ತಾರೆ. ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಅವರ ಮಾತು ಬಹುಶಃ ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ನಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ಭವಿಷ್ಯಕ್ಕೆ ಅದೆಲ್ಲ ಯೋಚನೆ ಮಾಡುವಂಥ ವಿಚಾರ. ನಾನು ವಿಶ್ವದ ಅತಿ ಉತ್ತಮವಾದಂತಹ ಸಂವಿಧಾನ ಈ ದೇಶಕ್ಕೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ, ಆದರೆ ಸಂವಿಧಾನ ಜಾರಿ ಮಾಡುವ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆ ಜನ ಕೂತಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಆ ಸಂವಿಧಾನ ಯಾವುದೇ ಕಾರಣಕ್ಕೂ ಜಾರಿ ಆಗಲ್ಲ. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಆ ಸಂವಿಧಾನನ ಜಾರಿ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ನನ್ನ ಜನ ಅಂದ್ರೆ ಯಾರು? ಸ್ಟೇಟ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ ಅಂತೇಳಿ ಅವರದೊಂದು ಪುಸ್ತಕ ಇದೆ, ಅದರಲ್ಲಿ ಅವರು ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಬರೀತಾರೆ ಅಧಿಕಾರ ಹೀನತೆಯೇ ಅಸ್ಪೃಶ್ಯತೆ ಅಂತ. ಜಿಸ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿಗೆ ಪಾಸ್ ಪೊಲಿಟಿಕಲ್ ಪವರ್ಸ್ ನೀ ಹೋತಾ ವೋ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಜೊ ಹೇ ಅನ್ಟಚಬಿಲಿಟಿ ಕೆ ಅಂದರ್ ಇಂಡಲ್ ಜೋತಿ ಜಾತಿ ಹೇ. ಆಜ್ ಅಗರ್ ಹಮ್ ಲೋಕ್ ದೇಖೇ ಇಸ್ ಮುಲ್ಕ್ ಕಾ ಜೊ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಹೇ, ಆಯಿನ್ ಹೇ, ದಸ್ತೂರ್ ಹೇ, ಇಸ್ ದಸ್ತೂರ್ ಕೆ ಖಿಲಾಫ್ ಕಾಮ್ ಕರ್ನೆ ವಾಲೆ ಕಾಫಿ ಸಾರೆ ಲೋಗ್ ಹೇ.
जब कभी भी इस मुल्क पर जुल्मो ज्यादती होती आई है, अधिकार से वंचित लोग यानी कि पॉलिटिकल पावर्स ना होते हुए भी आवाज उठाने वाले तबका इस मुल्क में काफी सारे हैं। वो ना सिर्फ मुसलमान है, क्रिश्चियन नहीं, एससी एसटी ओबीसी के लोग भी हैं। एक मुल्क की आजादी को तब तक हम लोग महफूज नहीं रख सकते जब तक हम उस मुल्क के दस्तूर को बराबर से इंप्लीमेंट नहीं कर सकते, उस इंप्लीमेंटेशन को रिप्रेजेंटेशन के हिसाब से बताने के लिए। मुझे बड़ी खुशी के साथ बताना पड़ रहा, आज मैं पहली मर्तबा जो है अल बशीर इंटरनेशनल स्कूल को आया हुआ हूं, लेकिन अक्सर मैंने हमारे उमर शरीफ साहब को डिबेट वगैरह में बात करते हुए देखकर, तकरीबन पिछले एक 15 दिन पहले किसी ने मुझे पूछा था उमर शरीफ साहब के बारे में, वहां से एक जवाब आया जो स्कूल में इनका इंचार्ज है या फिर वहां का आना जाना है या फिर इनका इन्वॉल्वमेंट है, हो सकता है आने वाले दिनों में मेन स्ट्रीम में वहां के बच्चे रिप्रेजेंट करने के लिए तैयार हो सकते हैं। हम लोगों को मजहबी एतबार से अगर देखा जाए, अल्लाह या फिर अल्लाह के रसूल को पहचानने से पहले हम लोगों को एक जिम्मेदारी दी गई, वो है इकरा बिस्मि रब्बिक अल्लज़ी खलक। जब तक इंसान पढ़ेगा नहीं, ना उसको उसकी हिस्ट्री मालूम होगी, ना उसके मुल्क की हिस्ट्री मालूम होगी, या फिर जुल्म के खिलाफ आवाज उठाने को भी इल्म की सख्त जरूरत है। तो आज इस मुल्क की संविधान को, दस्तूर को जो है छेड़खानी करने का काम किया जा रहा है। कल या परसों में न्यूज़पेपर में एक स्टेटमेंट भी हम लोगों ने देखा है कि तकरीबन फरवरी में नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की बात की गई थी, उसका एक आर्टिकल कल शाये हुआ। जैसा इस मुल्क की आजादी के लिए आवाज उठाई गई थी अहिंसा के हद में रहकर, उस दौर के तमाम मुसलमान खिलाफत मूवमेंट में जो है महात्मा गांधी जी को सामने रखकर हम लोगों ने अहिंसा के हिसाब से इस मुल्क की आजादी के लिए आवाज उठाई थी। और जब कभी भी इस मुल्क की फलाह हो, बहबूदी हो, या इस मुल्क के डेवलपमेंट की बात जब कभी भी आती है, तो ऐसी सूरत में मुसलमान चाहे हर फील्ड में क्यों ना हो, वो चाहे म्यूजिक फील्ड क्यों ना हो, जहां पर आपको मोहम्मद रफी मिलेंगे या फिर शकील बदायूनी मिलेंगे, के आसिफ मिलेंगे, ठीक उसी तरह से स्पोर्ट्स फील्ड में जाएंगे सानिया मिर्जा, मोहम्मद अजहरुद्दीन, आप किसी भी फील्ड में चले जाए मुसलमान का कंट्रीब्यूशन बहुत कुछ है। मैं समझता हूं हमारे बच्चों को अगर बराबर से एजुकेशन मिली होती तो शायद 15 या 16 साल में वो जेट भी तैयार कर सकता था। एजुकेशन को ज्यादा आम करके काम करने के लिए हुकूमतें जो है बहुत ही नाकाम तरीके से काम करती आई है, जिसे हम लोगों को साचार कमेटी के हिसाब से मुसलमानों की इकोनॉमिकल पॉलिटिकल एजुकेशनल डेवलपमेंट बिल्कुल जीरो थी। आज इस मुल्क की आजादी को हम लोग बड़ी ही खुशी से मना रहे हैं। हमारे आबा व अजदाद ने इस मुल्क की आजादी के लिए जो खून दिया था, जो अपनी कंट्रीब्यूशन थी, उस कंट्रीब्यूशन को याद रखते हुए हमें हमारे बच्चों को जो है एक सही मार्गदर्शन करते हुए हर फील्ड में हम लोगों को आगे रहकर दीगर तबकात के लिए भी आवाज उठाने का काम करने की सख्त जरूरत है। आप तमाम लोगों के साथ साथ मैं जनाब उमर शरीफ साहब के साथ साथ हमेशा खड़ा रहूंगा। आप लोग बड़े ही खुशी के माहौल में ये एक्टिविज्म वाली तकरीर सुनना दुरुस्त नहीं है। मैं आखिर में चंद दो तीन ऐसे नाम आपके सामने लेना चाहूंगा। 1962 में आजादी मिलने के बाद जब इंडिया चाइना की वार होती है, तो उस वार के वक्त में जो है इस मुल्क को पैसे की बहुत सारी कमी हो गई थी। हुकूमत की जानिब से रिक्वेस्ट होने पर कोई डोनेशन अगर दे सकता है क्या, ऐसा डोनेशन की जब आवाज उठी तो एक बंदा था मुस्लिम कम्युनिटी का, जिन्होंने 6,000 kg सोना इस मुल्क को डोनेट किया था, जिनका नाम है मीर उस्मान अली। इस मुल्क को जहां बटुक अंसारी या फिर मीर उस्मान अली या फिर सर मिर्जा इस्माइल, ऐसे काफी सारे लोगों ने जो है इस मुल्क की फलाह और बहबूदी के लिए काम किया है। आप तमाम लोग भी आने वाले दिनों में, जैसा कि हमारे
समीउल्लाह साहब बताए 25 साल में 100 साल हम लोग रीच होने वाले हैं। इस 100 साल में ये जो आपका उम्र है 25 साल के बाद आप जो है हमारे मकाम पर खड़े होंगे। हर फील्ड में आपको आगे बढ़ चढ़ कर काम करना है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम लोगों को एक जिम्मेदारी दी हुई है, वो ये है कुंतुम खैरुल उम्मा उखरिजत लिन्नास। तो उस जिम्मेदारी में हर फील्ड में हम लोगों को आगे काम करने के लिए आप तमाम का साथ, हम भी रहेंगे। मैं मेरी बात को खत्म करता हूं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।